हाय फ्रेंड्स, विश यू वेरी गुड मॉर्निंग। सो आज मॉर्निंग का ब्लॉग इतना इंटरेस्टिंग है क्योंकि कल सुबह जो मतलब हम लोग काम धाम किए थे, खेती किए थे ना, जिसका मेरा छोटा गार्डनों के लिए मिट्टी विट्टी भराए थे, काम किए थे ना। सो आज क्योंकि शाम को बारिश हो गया, यहाँ पे बहुत ज़ोर से बारिश हुआ है। सो बारिश की वजह से जो रिएक्शन है ना मेरे फूल को, पेड़ को, आप देखते रहिएगा, ठीक है। क्योंकि इतना मस्त दिख रहा है, क्योंकि बारिश की वजह से फूल पौधे का तो पेड़ का तो पूछिए मत, कितना मस्त और हरियाली होता है। तो वो चीज़ देखे चलिए, आप लोगों की बहुत अच्छा लगे, ठीक है। एंड फ्रेंड्स, यदि वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और वीडियो में यदि कोई प्रॉब्लम्स रहता है तो प्लीज़ मेरे को बताइएगा, जिसके वजह मैं अपना वीडियो को फिर भी अच्छी तरह से बना पाऊँ, ठीक है। चलिए। You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trying out and showing off, so flashy, don't do jack for me. You're such a troll, out of control. I wish I could just hit delete. Why you gotta ruin this for us? Spoil the fun, just be done. I have seen enough to call your bluff. Oh, didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Stay out of my sight. Didn't come here for you. Dude, you killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Out of my sight. Get out of my way. Should not be hard to understand. Don't wanna be bothered by a man. No need to flex, boy, don't be vexed. Not interested, no way, no thanks. You think that acting confident get you in, that's not the point. Acting smooth, but you got no cool. So simple, you just gotta move. Why you've gotta ruin this for us? Spoil the fun, just be done. I have seen enough to call your bluff. Didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Just get out of my sight. Get out of my way. Didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. आम भी हुआ है, यकीन नहीं करेंगे। आम का जो पेड़ है ना, इतना मस्त फला है, आपके देख के भी यकीन नहीं कर पाओगे। चलिए देखिएगा आम कैसे हुआ है। अब फ्रेंड देखिए, अभी आम का सीज़न आ गया ना। तो फ्रेंड्स देखिए, अभी जस्ट आ रहा है आम, मतलब अभी आम का टाइम है ना, तो इसलिए नया नया कैसे देखिए आम हो रहा है, छोटा छोटा। तो एक ही पेड़ है हमारे कंपनी में, तो इतना मस्त लगता है ना, तो सोचा क्यों ना एक ब्लॉग बना दिया जाए। जो कि फ़िलहाल तो गाँव में होता, तो घर में हम लोग का कितने सारे आम का पेड़ है, इतना आम खाते हैं, तो लेकिन कंपनी में एक ही को पेड़ है, इसीलिए सोचे कि हाँ आज मन जाएगा यार, ये आम का ब्लॉग बना लेता हूँ ना। तो इसलिए ऐसा लगता है कि ये वीडियो बनाते बनाते मुझे ऐसा फील हो रहा था कि जैसे मैं अपने घर पे हूँ, है ना। सो फ्रेंड देखिए कितना मस्त है ना, नया आम है। सो साल का पहला बारिश होने के बाद ये पहला नज़ारा है, इतना मस्त दिख रहा है देखिए। सो फ्रेंड्स, यदि आप लोगों को ये वीडियो बराबर सच में अच्छा लग रहा हो ना, तो प्लीज़ एक बार लाइक कर दीजिए और कमेंट्स में बता दीजिएगा वीडियो कैसा है क्या नहीं है। सो प्लीज़ एंड सब्सक्राइब करने मत भूलिएगा, ठीक है। सो टेक केयर एंड ऑल्सो देखिए इतना मस्त, मतलब पूरा पेड़ में तो लगता है 70% हुआ है आम, क्योंकि पिछले साल भी ऐसा हो गया था, तो सारे फ्रेंड्स लोग तोड़ के खा गए थे। तो इस साल तो इसे संभाल के रखना पड़ेगा। देखिए कितना बड़ा मतलब जुगाड़ लगा हुआ है, कुछ नहीं होगा, ठीक है। सो हैव ए गुड डे। सो थैंक यू सो मच फ्रेंड्स, हैव ए गुड डे।